यूरोप में शदीद बर्फबारी से निज़ाम ज़िंदगी मफलूज। मुख्तलिफ हादसात में 6 अफराद हलाक, सैकड़ों परवाजें मनसूख कर दी गई। यूरोप में शदीद बर्फबारी और सर्द मौसम के बायस निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गई। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इन दिनों यूरोप में मौसम सरमा अपनी शिद्दत दिखा रहा है। मुख्तलिफ ममालिक में शदीद बर्फबारी रिकॉर्ड की जा रही है। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि शदीद सर्दी और बर्फबारी की वजह से निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर। बर्फबारी के बायस मुख्तलिफ हादसात में 6 अफराद भी हलाक हुए, जबकि परवाजें मनसूख होने से मुसाफिरों को भी शदीद तकलीफ का सामना है। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया कि फ्रांस के 2 अलग अलग इलाकों में 5 अफराद की मौत हुई, जबकि बोस्निया के दारुल हुकूमत सरवाइव में भी एक खातून हलाक हुई है। इसके अलावा यूरोप भर में सैकड़ों परवाजें मनसूख कर दी गई हैं, जिसके बायस हज़ारों मुसाफिर पेरिस और एम्स्टर्डम के एयरपोर्ट्स पर फंसे हुए हैं।